चलो आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं गेस द बाइक चैलेंज पार्ट 6। और आज के चैलेंज के लिए वो बाइक को कोने कोने से ढूंढ कर लेके आए हूँ। नंबर 3 वाली बाइक को तो आप शायद ही गेस कर पाओगे। फर्स्ट लेवल पे ये रही, गेस करो कौन सी बाइक है। अभी तो शुरुआत हुई है यार, JTF की ZX 10R। अब करते हैं लेवल 2 की तरफ। वैसे आप ये वाली बाइक को तो पहचान ही लोगे कौन सी बाइक है। ये थी अपनी R15 V4 वर्जन। चलो करते हैं लेवल 3 की तरफ। मैंने आपसे पहले ही कहा था लेवल 3 हार्ड है। चलो गेस करो। ये थी अपनी हाई। आपका स्कोर कितना भाई कमेंट करके जरूर बताइए।